لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ ربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى الله استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينفى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنفسا عن بالنسية ناسية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية صدق الله العلي العظيم. In the name of Allah, the All Merciful, the Very Merciful. Read in the name of your Lord who created. He created man from a clot. Read and your Lord is most honorable, who taught to write with the pen, taught man what he knew not. Nay, man is most surely inordinate, because he sees himself free from want. Surely to your Lord is the return. Have you seen him who forbids a servant when he prays? Have you considered if he was on the right way or enjoined guarding against evil? Have you considered if he gives that lie to the truth and turns his back? Does he not know that Allah does see? Nay, if he desists not, we would certainly smite his forehead, a lying, sinful forehead. Then let him summon his counsel. We too would summon the brave of the army. Sadaq Allahul Aliyyul Azim. Salawat.
سلوات بر محمد وعلى محمد. باری دیگه سلوات پڑھیں. کربلا والوں کی دنیا سے عجب ہے داستاں, کربلا والوں کی دنیا سے عجب ہے داستاں, کربلا والوں کی دنیا سے عجب ہے داستاں. دی جنہوں نے خون سے, دی جنہوں نے خون سے, دی کو حیات جاودان, کربلا والوں کی دنیا سے عجب ہے داستاں. کس قدر مظلوم ہے لوگو قتیل کربلا, کس قدر مظلوم ہے لوگو قتیل کربلا, جس کے ناحق خون پیرو اے زمین و آسمان, جس کے ناحق خون پہ رو اے زمین و آسمان, کربلا والوں کی دنیا سے عجب ہے داستاں. زین پہ شبیر کو اب آ کے بٹھلائے گا کون, زین پہ شبیر کو اب آ کے بٹھلائے گا کون, اکبر و عباس قاسم ہو گئے ہیں سب کہاں, اکبر و عباس قاسم کھو گئے ہیں سب کہاں, کربلا والوں کی دنیا سے عجب ہے داستاں. جس کا بابا دین کے سر پر رہا سایہ فگن, جس کا بابا دین کے سر پر رہا سایہ فگن, ہو سکا نہ اس کے لاش کو میسر صاحباں, ہو سکا نہ اس کے لاش کو میسر صاحباں, کربلا والوں کی دنیا سے عجب ہے داستاں. زندگی کا ہو نہ جائے آخری نوحہ میر, زندگی کا ہو نہ جائے آخری نوحہ میر, کر لو ماتم کے کہیں اب ہی نکل جائے نہ جا, کر لو ماتم کے کہیں ہی نکل جائے نہ جا, کربلا والوں کی دنیا سے عجب ہے داستاں. دی جنہوں نے خون سے, دی جنہوں نے خون سے, دی کو حیات جاودان, کربلا
दुनिया से अजब है दास्तां करबला वालों की दुनिया से अजब है दास्तां। सलवात पर मोहम्मद। गुजारिश करूंगा जनाब सुहेल चौहान साहब से कि तशरीफ लाएं और जनाब सैयद अकबर जलाल का प्रसाद है बर मोहम्मद व आल मोहम्मद सलावत। बार दीगर बुलंद तर सलावत। मोहम्मद व आले मोहम्मद सलावत। बारे दी गनारे सलावत। कल रोज चार मिसरे जनाब कमर जलाली साहब के पढ़ने का शर्फ हासिल किया था। वो बहुत मकबूल हमेशा रहते हैं वो मिसरे। अब वो जिन साहब ने मुझे गुजारिश की थी, हुक्म किया था बल्कि कि वो आप फिर पढ़ दीजिए, तो वो मुझे नज़र तो आ नहीं रहे, लेकिन वो मिसरों का जो मफहूम है जी, जो उसका असर है, वो सिर्फ बेशक की मेरी ज़बान पर होता है, आप तक काफ़ी कानों तक पहुंचता है, लेकिन हम सब के दिलों की वो पुकार है कि हमारे हम हैं और ये मजलिस जो है ये हमारी, इससे बड़ा कोई शर्फ हमारे लिए है नहीं। तो बेशक आपकी सब की नज़र कर रहा हूँ। दुरूद पढ़ जी बाबा से बोल रहा, किबला जल मैंने एक ख्वाब में शरफ पाए मुझको मजलिस के लिए लो कमर मुझसे ये फरमाते हैं चौदह मासूम
قمر مجھ سے یہ فرماتے ہیں چودہ معصوم ہم تیرا مرثیہ سننے کے لیے اشعار جو ہے اس کے بعد اس سے پہلے ایک دو سوز آپ کی خدمت پیش کرنے جا رہا ہوں اور ملائکہ کائنات کا ذکر ہمارے لیے واجب ہے اور مولا کے ذکر کے ساتھ ہی جو بھی شروعات ہم ہمیشہ کرتے ہیں ہر چیز کی پہل جو ہے مولا کے ذکر کے ساتھ ہوتی ہے مولا کے نام کے ساتھ ہوتی ہے تو اور یہ ان کا شکر ہے کہ ہم ان کے نام لے پائیں اس حوالے سے آپ چار مصر سمات فرمائیے درود پڑی بابا تم خدا کا شکر کے مدا کا شکر کے مداح بو تراب ہوں میں ہر ایک سوال کا بولتا جواب ہوں میں ہر ایک سوال کا منہ بولتا جواب ہوں میں میرے کلام کو ہے عمر جاویداں حاصل میرے کلام کو میرے کلام کو میرے کلام کو ہے عمر جاویداں حاصل غروب جو نہیں ہوتا وہ آفتاب ہوں میں خدا کا شکر کے درود پڑھ جی باب اللہ ما
मौला का जिक्र हुआ तो मीर अनीस के चंद अशार आपकी पेश खिदमत हैं और उसके बाद सलाम के चंद अशार दुरूद पढ़ जी बाबा जुबान। मेराज का जिक्र है। उस कानू हर एक शै में जलवा कर देखा, उस कानू हर एक शै में जलवा कर देखा, उस की शान नजर आ गई जिधर देखा, अली को हक ने उतारा तो ऐन काबे में, अली को हक ने उतारा तो ऐन काबे में, खुली जो आँख तो पहले खुदा का घर देखा, साई हुई शबे मेराज की तो लोगों ने जमाल पाक रुखे सैयद बशर देखा, जमाल पाक रुखे सैयद बशर देखा, कहां ये सब ने गुलामों से कीजिए इरशाद, कहां ये सब ने गुलामों से कीजिए इरशाद, जो कुछ हुजूर ने या शाह बैरोबर देखा। और रसूल पाक बता रहे हैं कि क्या क्या देखा उन्होंने वहां पर। गोहर फिशा हुए लाले लबे रसूल करीम के, सब से रुतबाए हैदर ज़ियादतर देखा, के सब से रुतबाए हैदर ज़ियादतर देखा, अली अली की सदा थी जहां जहां पहुंचा, अली अली की सदा थी जहां जहां पहुंचा, अली अली नजर आए जिधर जिधर देखा, अली अली नजर आए जिधर जिधर देखा, उसी का नूर। दुरूद पढ़ दीजिए बाबा जी, धन्यवाद। हदफ हमारा जिंदगी का जिक्र शब्बीर पर होना, हमारी ये अपनी ख्वाहिश है, इल्तिजा है, इस्तगासा है बीबी की बारगाह में कि हमें भी वो शर्फ हासिल हो जाए
कि बीबी की इस दुआ का एक टुकड़ा हम भी बन जाएं, हमारे अश्क भी मंजलित वही पाएं जहाँ पे सबकी ख्वाहिश है कि उनके आंसू जाएं, और ये कलाम भी अक्सर पढ़ा करता हूँ हर साल मुहर्रम में, और अक्सर इसकी भी ख्वाहिश बहुत सारे लोग करते हैं, जिन जिन्होंने अगर वो यहाँ पर हैं तो वो सुन लेंगे। बहरहाल आप समात फरमाइए कि ये 1400-1500 साल गुजर गए, तो वाक़या करबला तो उसका असर जो है दुनिया पर क्या है, इंसान पर क्या है, और हमारे बिलखसूस हमारे दिल पर उसका असर क्या है, हमारे अजहान पर उसका असर क्या है, हमारी ज़िंदगी पर उसका असर क्या है, समाज फरमाइए। दुरूद पढ़िए बाबा दुरूद। कल्ब इंसान दुरूद पढ़िए बाबा दुरूद। फिर भी दुरूद पढ़िए। देखिए ये वो कलाम है जो कि हम एक माह में कितनी मर्तबा पढ़ते हैं, लेकिन ये दो साल के बाद हमें जो है मुयस्सर हुआ ये जिक्र करना, तो जो है वो कलाम के लहन भी जो है वो जहन में जो है वो सही नहीं है इस वक्त, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करता हूँ। दुरूद पढ़िए बाबा दुरूद। मिसरे से उठाता हूँ। सर को खम कर के बता हुर तुझे खाले सर को खम कर के बता हुर तुझे खालिक की कसम बागे फिरदौस से बरी शाह का घर है कि नहीं, बागे फिरदौस से बरी शाह का घर है कि नहीं, कल्बे इंसान पे गमे शय का असर है कि नहीं, आंख प्यासों के लिए आज भी तर है कि नहीं, कल्बे इंसान पे गमे शकवस है कि नहीं, रन को अकबर जो चले रोके गे लला अकबर जो चले रोके गे लला ने कहा मेरे अरमानों की गो तुमको खबर है मेरे अरमानों की गो
सां पे गमे शकवस है कि नहीं, आंख प्यासों के लिए आज भी तर है कि नहीं। शाह को तीर सितम घर से बचाने के लिए शाह को तीर से तुम घर से बचाने के लिए गर्द ने असगर बे शीर से पर है कि नहीं, गर्दन असगर बे शीर से पर है कि नहीं, खींच कर सीना अक से सीना शैने कहा खींच कर सीना अकबर से सीना शैने कहा बेटा बतलाओ के अब दर्द जिगर है कि नहीं, बेटा बतलाओ के अब दर्द जिगर है कि नहीं, डाल दो अपने अलम ही का फरारा अबास, डाल दो अपने अलम ही का फरारा देखो बाजारों में ज़ैनब खुले सर है कि नहीं, देखो बाजारों में ज़ैनब खुले सर है कि नहीं, क़ल्ब इंसान पे ग़मे शैकास है के नहीं। दुरूद भर मोहम्मद आले मोहम्मद। Yeah.
فاتحہ. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين شفيع المذنبين ورحمة للعالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الحق والدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ایک اور بلندتر صلوات. اللهم صل على محمد وعلى محمد. آپ حضرات کے اذہان عالیہ میں محفوظ ہوگا کہ اس مرتبہ اس عشرہ محرم میں ہمارا عنوان گفتگو ہے راز قدرت اور حسین. کل کی مجلس میں غالباً میں نے یہ معروضہ بھی عرض کیا، آپ کے سامنے پیش کیا، کہ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ یہاں گفتگو پہنچ چکی ہے، اگلی گفتگو اس سے اگلے مرحلے سے شروع ہو. درمیان میں اور باتیں استقرادن آ جاتی ہیں، بہت سی باتیں درمیان میں آ جاتی ہیں، چاہے وہ کوئی وقتی مناسبت ہو یا کسی لفظی یا معنوی رعایت کی بنا پر ہو. درمیان میں جب کوئی اور خیال یا کوئی ضمنی عنوان آ جاتا ہے تو ظاہر ہے اسے بھی ایڈریس کرنا پڑتا ہے، لیکن بنیادی کوشش یہی ہوتی ہے کہ جہاں تک گفتگو پہنچ چکی ہے، جہاں تک فکر پہنچ چکی ہے، اس سے آگے گفتگو بڑھے. دوسری کوشش جو اس سے بھی اہم تر ہے، خدا کا شکر ہے کہ جب سے مجھے ممبر حسینی پر گفتگو کرنے کی سعادت حاصل ہوئی ہے، تب سے اب تک سب سے بنیادی نقطہ میرے سامنے یہ رہتا ہے کہ جو کچھ بھی گفتگو ہو، محوری حیثیت عنوان توحید کو حاصل رہے. سبحان اللہ،
बुनियादी और महवरी हैसियत। मौजू ए तौहीद को हासिल है। इस उन्वान में भी यही राज पोशीदा है। राज कुदरत, ये पहला फकरा खुदा से जोड़ता है और हुसैन ये दूसरा फकरा तौहीद की उस हकीकत से जोड़ता है जिसका नाम विलायत है। देखिए मेरे लफ्ज़ों पे गौर कीजिएगा, मैंने अर्ज़ किया कि तौहीद की उस हकीकत से जोड़ता है जिसका नाम विलायत है। हर शय का एक जाहिर है ज़हन इंसानी के लिए और एक बातिन ज़हन इंसानी के लिए। वो कुव्वत आकिला जो अक्ल बशरी से बरतर है, माफोक है, उसके लिए ज़ाहिर व बातिन यकसा हैं। उसके लिए हर बातिन ज़ाहिर है, लेकिन अक्ल इंसानी, अक्ल बशरी, ज़मान व मकान के दायरे में महसूर अक्ल, मादे व मादियात के अलायक में महदूद अक्ल, महबूस अक्ल। इस अक्ल के लिए बहुत सी चीज़ें ज़ाहिर की हैसियत रखती हैं, बहुत सी चीज़ें बातिन की हैसियत रखती हैं। तौहीद असल व असास है और विलायत उसके निफाज का निज़ाम है। निफाज़े तौहीद के अरकान अपने अपने वक्त में अंबिया होते हैं, अइम्मा होते हैं, औलिया होते हैं, औसिया होते हैं। इसीलिए जब आप ज़ियारत जामिया पढ़ते हैं तो उनको सलाम करते हैं, अस्सलामु अलैकुम या अरकान तौहीद अल्लाह। तौहीद तो एक बसीत हकीकत है, तो उसके अरकान का तसव्वुर कहाँ से आता है? अरकान तो रुकन की जमा है, अरकान तो रुकन की जमा है। ये रुकन की जमा और तौहीद के साथ उसकी इजाफत, अरकाना तौहीद अल्लाह, तौहीद खुदा के अरकान। तो जो बहुत ही सतही जहन और बहुत ही सतहियत का की शिकार ज़हनियत रखते हैं, वो फौरन यहीं उनके कदम लड़खड़ा जाते हैं, पाँव में लग्जिश पैदा हो जाती है और शिर्क की खाई में गिर जाते हैं। लेकिन हकीकत ये है कि तौहीद के निफाज के निज़ाम का नाम विलायत है। इसीलिए जो साहिब विलायत होता है उसकी ज़ात से, उसकी शख्सियत से वो चीज़ें ज़ाहिर होती हैं जो होती हैं अल्लाह की, ज़ाहिर होती हैं उसकी ज़ात से। इस आलम हस्ती में कोई हकीकत नहीं है बजुज एक हकीकत के, और वो हकीकत साहिब तौहीद की है। लेकिन उस हकीकत का निफाज, उसकी तजल्लियाँ, उसके जलवा पाशियाँ, उसकी जलवा सामानियाँ, उसकी जलवा रेजियाँ, उस नूर हक की शुआ रेजियाँ, इसके नतीजे में ये आलम कसरत है।
جس کے متعلق کل ایک مسئلے کی طرف میں نے اشارہ کیا کہ عالم کثرت بھی جو ہے وہ زمان و مکان کے حصار میں جب تک رہے گا, عالم کثرت کل کا کل زمان و مکان کے حصار میں نہیں ہے, زمان و مکان کے حصار کے باہر بھی ایک عالم ہے عالم کثرت, لیکن اس زمان و مکان کے حصار میں جب تک جو کچھ ہے اس میں سب سے بڑی نسبت تضاد کی ہے. اور یہاں تضاد صرف نور و ظلمت میں نہیں ہے, یہاں تضاد صرف حق و باطل میں نہیں ہے, یہاں تو خود مظاہر خیر میں, مظاہر حسن میں, مظاہر حق میں بھی تضاد نظر آتا ہے, جس کی میں نے ایک چھوٹی سی مثال کل عرض کی. اس کے معنی کیا ہیں؟ اس کے معنی یہ ہیں کہ یہ کائنات, یہ عالم ہستی بطور خاص جو زمان و مکان کے دائرے میں ہے, یہاں اسرار توحید بھی, اسرار وجود بھی, اسرار معرفت بھی, حجاب اندر حجاب اندر حجاب اندر حجاب, بہت حجابات ہیں یہاں پر, بہت حجابات ہیں. ہر چند کے کبھی کبھی اور یہیں سے, چونکہ یہ حجابات ہیں اسی لیے سب سے مشکل مسئلہ فلسفے کا کیا ہے, حکمت کا, فلسفی کا سب سے مشکل مسئلہ کیا ہے, خود نالج کی حقیقت. جو کچھ ہم جانتے ہیں واقعاً جانتے ہیں کہ نہیں جانتے, یہ ہے مسئلہ. جو کچھ ہم جانتے ہیں واقعاً جانتے ہیں کہ نہیں جانتے, پھر اگر نہیں جانتے تو کیا جان سکتے ہیں یا جان بھی نہیں سکتے؟ اور اگر جان سکتے ہیں تو یہ تصدیق کون کرے گا کہ جو جانا ہے وہ صحیح ہے؟ ہمارے یہاں یہ بہت بڑا مسئلہ ہے حکمت کا اور فلسفے کا, یہ ہے اور رہے گا قیامت تک, تب تک رہے گا جب تک کہ روئے جانا بے حجاب نہ ہو جائے, جب تک تمام حجابات برطرف نہ ہو جائیں. وہ بہت کم صاحب بصارت و صاحب بصیرت ہیں جن کے سامنے کوئی حجاب ٹھہر نہیں سکتا, جن کی آنکھوں کے سامنے کوئی حجاب ٹھہر ہی نہیں سکتا, وہ بہت کم افراد ہیں. اور جو ہیں ان میں سے اظہار کرنے کا اذن بھی بہت کم افراد کو ہے. جہاں تک میری نظر جاتی ہے معلوم تاریخ کی انتہاؤں تک, مجھے تو صرف ایک ذات ملتی ہے جسے یہ اذن ملا تھا کہ وہ اعلان کرے لو کشف الغطاء لمزددت یقینا, اگر پردے ہٹ جائیں ہٹا دیے جائیں تو میرے یقین میں کوئی اضافہ ہونے والا نہیں. کی قسم ہماری جانیں قربان ہو جائیں اس اس میں گرامی باب شہر علم پر. پروردگار ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے پورے وجود کے ساتھ
उस ذات کرامی کے نام نامی پہ نثار ہو سکیں جس کا نام علی حکیم ہے. ایک صلوات پڑھ دیجئے. محمد آل محمد بلند تر صلوات. وہ باب شہر علم ہمارے اور آپ کے لیے کیا ہے؟ کلید باب شہر علم کیا ہے؟ اب یہ ایک مصرع ہو گیا. کلید باب شہر علم کیا ہے؟ محبت ہے، مودت ہے، ولا ہے. کلید باب شہر علم کیا ہے؟ محبت ہے، مودت ہے، ولا ہے. اور اسی لیے ہمیں راستہ دکھایا گیا. شہر علم کی زبان پر یہ حکم صادر کیا گیا، قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربۃ. ایک صلوات پڑھ لیجیے. اللہم صل علی محمد. یقین رکھیے ابھی تک کی گفتگو سے اتنا تو سمجھ میں آ گیا نا کہ فلسفی کے تمام مسائل میں، تمام کوشچنس میں، تمام ایشوز میں یہ مسئلہ نالج کا سب سے پیچیدہ ہے، سب سے مبہم ہے. ہمیں معلوم ہے. کیا معلوم ہے؟ کیا معلوم ہے؟ ہاں بعض لوگ سرور میں ایسے شعر کہہ دیتے ہیں، وہ شاعرانہ کیفیت ہے کہ پرکھ چکا ہے تجھے بارہا شعور میرا، مذاق اڑا نہ بہت اے حجاب نور میرا. یہ ایک شاعرانہ کیفیت ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس حصار زمان و مکان میں رہتے ہوئے، اس ٹائم اسپیس کمپلیکس میں رہتے ہوئے ہمیں کیا معلوم ہو سکتا ہے؟ ایک قیدی کو کیا معلوم ہو سکتا ہے؟ ایک زندانی کو کیا خبر ہو سکتی ہے؟ کڑے پہروں میں جسے نظر بند کر دیا گیا ہو، اسے زندان کے باہر کیا ہے، کیسے معلوم ہو سکتا ہے؟ مگر یہ کہ وہ اتنی قوت پیدا کر لے، قدرت پیدا کر لے. یہ قوت و قدرت کہاں سے پیدا ہوگی؟ وہ کون سا ہنر ہے، کون سا آرٹ ہے، کون سا طریقہ ہے، کون سا وسیلہ ہے، کون سی ریاضت ہے کہ اس فرد بشر کے اندر اتنی قوت پیدا ہو جائے کہ جو چیز حاسہ بصر سے بھی نظر نہیں آ سکتی اسے قوت بصیرت سے دیکھ لے. یقین فرمائیے کہ وہ قوت صرف ایک ہے، اور وہ ہے محبت. یہ دنیا بھر کے لٹریچر میں، ادب میں، پہلے بھی میں اشارہ کر چکا ہوں اور آج پھر اشارہ کر رہا ہوں، یہ جو محبت کی ثنا خوانی ہے، جو عشق کا قصیدہ پڑھا جاتا ہے، کیوں؟ مشرق سے مغرب تک، شمال سے جنوب تک، چاہے وہ بہت ترقی یافتہ معاشروں کا لٹریچر ہو اور چاہے وہ فوک لٹریچر ہو، عوامی ادب، عوامی شاعری، ہر جگہ سب سے زیادہ جس چیز کی
तजल्ली नज़र आती है वो है मोहब्बत। और ये मोहब्बत सिर्फ ज़ाहरी और मादी और जिस्मानी मोहब्बत नहीं है। अब यहाँ पर बात को आगे बढ़ाने के लिए मैं मजबूर हूँ रेफरेंस दे के आगे बढ़ जाऊँ। हर चीज़ के मुतालिक बहुत से नज़रिए एक दूसरे से मुतसादिम पाए जाते हैं, वो तो मुतसादिम तो रहेंगे। मैंने कह दिया ये आलम कसरत आलम तज़ादात है, ये आलम कसरत आलम तसादुम है। यहाँ तसादुम किए बग़ैर फतह पा लेना सबसे बड़ा हुनर है। और तसादुम की सूरत में भी, तसादुम करने के बाद भी मुलजिम तक साबित न होना, ये सबसे बड़ा हुनर है। खुल के मुकाबला करे, जंग करे, जिहाद करे, मारे और मर जाए, फिर भी दामन पे कोई इल्जाम ना आए। यह जीने का वो हुनर जो तहजीब तौहीद ने हमें सिखाया है। एक सलावात पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले। ये जो कुरान मजीद में किताल जिहाद, ये क्या है? जिहाद और किताल क्या है? इसमें क्या राज पोशीदा है? अब देखिए आ गई ना बात दरमियान में, तो बिल्कुल हटकर अब इस उनवान पर दो जुमले अर्ज कर दूं, उसके बाद बात आगे बढ़ाऊं। एक सलावात पढ़िए मोहम्मद। अभी भी दुनिया में ये गुलगुला बाकी है, मीडिया में बार बार इसे उछाला जाता है कि दुनिया में दहशतगर्दी है, और दहशतगर्दी जो है वो मजहबी अनासिर से जोड़ दी जाती है, रिलीजियस एलिमेंट्स और टेररिज्म, ये दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हमेशा मीडिया में नज़र आते हैं, दिखाए जाते हैं। लेकिन हकीकत क्या है? दिल्ली में एक बड़ी अहम कॉन्फ्रेंस थी और उसमें मुख्तलिफ शोबहाए ज़िंदगी के अफराद शरीक थे, और इस फ़कीर को भी याद किया गया था। मुझसे कहा गया कि ज़रा जिहाद और टेररिज्म के ऊपर कुछ तकरीर कीजिए और बताइए कि जिहाद क्या है और टेररिज्म से उसमें कैसे इम्तियाज कर सकते हैं। तो मुझे अंदाज़ा नहीं था कि उसमें किस किस शोबे के लोग मौजूद हैं, हत्ता कि फ़िल्म इंडस्ट्री के लोग भी बहुत अहम शख्सियतें मौजूद थीं उसमें। बहरहाल मुझे तारुफ़ भी नहीं था, मैं पहचानता भी नहीं था ऐसे लोगों को जो ये सोच भी नहीं सकते कि उनको कोई नहीं पहचानता, क्योंकि बहरहाल वो मेरी दुनिया नहीं है। मैं उस पर्दे पर नज़र नहीं डालता जिस पर बेपर्दगी हो। तो मैंने जो मारूज़ा पेश किया वो बस ये था कि अगर आप कहीं जा रहे हों, छोटी सी मिसाल, कहीं आप जा रहे हों और रास्ते में कहीं कोई पुरानी इमारत गिराई जा रही हो या गिराई जा चुकी हो किसी भी ज़रिए से, बुलडोज़र चलाकर या मज़दूरों ने गिराई हो या ऊपर से कोई हजारत मिन सिज्जील कोई चीज़ ऊपर से ऐसी गिरा दी गई हो कि वो टूट के बिखर गई हो इमारत, तो वहाँ आप देखेंगे कि मलबा पड़ा हुआ है, लोहा है, पत्थर है, ईंट है, मिट्टी है, एक ढेर मिलेगा। आप देख के आगे बढ़ जाइए, अब आप देखें कहीं पर कोई नई इमारत बन रही है, देखेंगे वहाँ फाउंडेशन खोदी गई है, बुनियाद खोदी गई है, पत्थर पड़े हैं, ईंटें हैं, लोहा है, पत्थर है, वहाँ भी लोहा पत्थर मिट्टी था, मिट्टी थी, यहाँ भी लोहा पत्थर मिट्टी, वही सब है। लेकिन एक नज़र में आप फ़र्क कर लेंगे, वहाँ तखरीब हुई है, यहाँ तामीर हो रही है।
एक नज़र में। यही फ़र्क है टेररिज्म और जिहाद में। टेररिज्म इंसानी मुआशरे को तबाह करने का नाम है, जिहाद इंसानी मुआशरे की तामीर का नाम है। मैं फिर ये जुमला कहूँगा कि शायद फरिश्ते आपकी सलावात से राजी हो जाएं, मगर मेरी तबीयत आसो। तो बहरहाल दरमियान में अब ये बात आ गई थी तो मैंने अर्ज कर दी, ये आलम तजादात का आलम है, तसादुम का आलम है, लेकिन यहाँ जो क़िताल का तस्वूर कुरान ने दिया है, जो जिहाद का तस्वूर किसी भी मज़हब ने दिया है। और फिर मुझे अपनी एक कॉन्फ्रेंस याद आ गई दिल्ली में, यही लोधी रोड पर जो इंडिया इस्लामिक कल्चर सेंटर है, इसके मरहूम सेक्रेटरी चौधरी आरिफ साहब परवरदिगार उन्हें जज़ाए खैर अता फरमाए, उन्होंने एक मरतबा एक्सटेंशन लेक्चर रखा था मेरा, और उसमें बहुत से हजरात थे मुख्तलिफ मज़ाहिब मसालिक से, हिंदुस्तान के बहुत से आईएएस अफसरान, आईपीएस अफसरान और बहुत से इस तबके के लोग थे। मौजू वहाँ भी वही था, मसला टेररिज्म का, और ये कि इस्लाम का टेररिज्म से क्या ताल्लुक़ है, कुरान का टेररिज्म से क्या ताल्लुक़ है, और कुरान मजीद में क़िताल की आयतें क्यों मौजूद हैं। वहाँ इत्तेफाक़ से उस लेक्चर में मुझे याद है अच्छी तरह से कि जो हाज़रीन थे उनमें तकरीबन बराबर के रहे होंगे या शायद गैर मुस्लिम हजरात ज़्यादा थे, मुस्लिम हजरात कम थे। तो मैंने गुफ्तगू वहाँ शुरू इससे की कि क्या मैं पूछ सकता हूँ कि आप हजरात में से गीता कितने हजरात ने पढ़ी है, श्रीमद् भगवद गीता हिंदू मज़हब की मुक़दस किताब है, और ज़ाहिर है उनके मुक़दसात में से है तो मैं भी उसका बहुत एहतराम करता हूँ। तो मैंने देखा कि वो, मैंने शर्त लगाई थी पूरी पूरी किताब गीता शुरू से आखिर तक, इस पूरी गीता को कितने लोगों ने पढ़ा है आप में से जो मौजूद थे, तकरीबन 70 हजरात, 70 कुछ 72 ऐसे ही कुछ तादाद थी। तो उस पूरे मजमे में से 3 हजरात ने हाथ उठा के कहा हमने पढ़ी है, और मैंने फिर ताकीद से पूछा क्या पूरी पढ़ी है, तो उन्होंने कहा हाँ जनाब हमने पूरी पढ़ी, और फिर सब बोल पड़े कि भाई हमें से एक दो श्लोक तो सभी ने पढ़े हैं लेकिन पूरी जाहिर से बात नहीं पढ़ने का मौका मिला। फिर मैंने कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह मैंने पूरी गीता 3 मरतबा पढ़ी है शुरू से आखिर तक, और ये तो उस वक्त का मेरा जवाब था। अब मुझसे कोई पूछे तो मैं नहीं बता सकता कितनी बार पढ़ चुका हूँ, क्योंकि ख़ुद उर्दू ज़बान में गीता के कितने ट्रांसलेशन्स हो चुके हैं, दर्जनों। सबसे पहले गीता का ट्रांसलेशन अकबर के दरबार के नौरतन फैज़ी ने फारसी में किया था, पर्शियन में, फैज़ी ने, अबुल फैज़ फैज़ी सबसे पहले उन्होंने पर्शियन में बहुत कामयाब यादगार पीस ऑफ लिटरेचर है वो, पर्शियन में संस्कृत से पर्शियन में उन्होंने ट्रांसलेट किया, और उसके बाद फिर उर्दू में ट्रांसलेशंस भी बहुत हो चुके, नवाब जाफर अली ख़ान का ट्रांसलेशन, मशहूर फ़लसफ़ी और नक़ाद और माहिर इक़बालियात डॉक्टर खलीफा अब्दुल हकीम का ट्रांसलेशन, और बहुत से ट्रांसलेशंस, और तकरीबन हर ट्रांसलेशन को शुरू से आखिर से दरमियान से कहीं ना कहीं से मैंने पढ़ने की कोशिश की, और उनका उनकी उन ट्रांसलेशंस की भी कंपरेटिव स्टडी की। खैर मुझे इस सब मारूज़े का सबब यह है कि आप किसी से भी पूछिए कि ये गीता नाजिल कहाँ हुई, उनके अकीदे के मुताबिक श्री कृष्ण जी का बयान है ना गीता, उनकी तालीम है, उनकी तालीम है
किसको तालीम दी, कहां तालीम दी, किस वक्त तालीम दी। तो ये तय है कि जब कौरवों और पांडवों के दरमियान जंग हुई, दोनों एक दूसरे के मुकाबिल में आ गए थे, और अर्जुन को ये समझ में नहीं आ रही थी बात कि ये जो सामने जिनसे हम लड़ने के लिए खड़े हैं, इसमें कोई हमारा दादा है, कोई चचा है, कोई भाई है, ये सब तो हमारे अजीज हैं, रिश्तेदार हैं, खूनी रिश्ता है, कैसे हम इनसे जंग करें। और जैसे ही हिम्मत हारने लगे कि नहीं हम इनसे जंग नहीं करेंगे चाहे हमारा इख्तदार रहे या न रहे, वहीं पर उनके अकीदे के मुताबिक खुदाई आवाज़ वजूद में आई, वहीं पर श्री कृष्ण जी ने एक उपदेश दिया, एक पैगाम दिया, एक तालीम दी, और ताकीद और इसरार के साथ कि हरगिज़ इस ख्याल में ना आना कि ये तुम्हारे अजीज़ हैं, रिश्तेदार हैं, ख़ानदान वाले हैं। तुम ये देखो कि जालिम कौन है और मज़लूम कौन है, तुम ये देखो हक पर कौन है और बातिल पर कौन है। अपना हक हासिल करने के लिए, जुल्म को मिटाने के लिए, मज़लूम का साथ देने के लिए जालिम से क़िताल करना, जालिम से जंग करना ज़रूरी है। और इसके नतीजे में यानी मैदान जंग में पूरी गीता कृष्ण जी ने अर्जुन साहब को तालीम की। अगर मैदान जंग में और वो भी किताल और जंग के लिए, यानी मारो, लड़ो, पीछे ना हटो, अगर उस किताब का आगाज वहां से हो रहा है तो और उस पर टेररिज्म का इल्जाम नहीं आता, तो कुरान मजीद में अगर ये आयतें मौजूद हैं कि जो लोग किताल कर रहे हैं उनसे किताल करो जब तक के जुल्म मिट ना जाए, तुम्हारी तलवारें नियामों में ना जाने पाए। तो यहां आपको टेररिज्म नजर आता है और वहां जिहाद। वही जो श्री कृष्ण जी ने कहा था ना कि तुम ये ना देखो अजीज है, करीब है, खूनी रिश्तेदार है, ये देखो वो बातिल पर है तो जिहाद करो, उसी का नाम है जिहाद। जितने आसमानी मजाहिब हैं अल्लाह सुबहानहु व तआला की तरफ से, अल्लाह आप अल्लाह कहिए, ईश्वर कहिए, गॉड कहिए, जिसकी जो जबान हो अपने जबान में पुकारे, हकीकत तो एक है। नाम बदल देने से हकीकत नहीं बदल जाती, बल्कि मैं ये अर्ज करता रहा हूँ अक्सर, जो हकीकत जितनी अजीम होती है उसके नाम उतने ही ज्यादा होते हैं। तो नाम कुछ भी हो, उधर से आने वाला हर पैगाम जिंदगी साज होता है, जिंदगी की तामीर करता है, इंसान की तरबियत करता है, इंसान को बका का रास्ता दिखाता है। कुरान मजीद चूंकि वहां से आने वाला आखिरी पैगाम है, इसलिए इसमें तमाम अंबिया का खुलासा है, आसमानी तालीम का खुलासा है कुरान में, और वो भी इस तरह का खुलासा है कि खुलासे का खुलासा है तफसील की तफसील। एक सलावत पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले। एक बुलंद सलावत पढ़ दीजिए खुदा की कसम। अगर कुरान मजीद में दिया गया जिहाद और किताल का तस्वूर इंसानियत के लिए रोशन कर दिया जाए और तर्जमे में तहरीफ ना की जाए, तर्जुमानी में तहरीफ ना की जाए, उस हकीकत को जूं का तू बयान कर दिया जाए, तो इस्लामी जिहाद कुरानी किताल वो है जो इस कुरए अर्ज के तजादात को उस अंदाज से मिटाएगा कि तजाद भी बाकी नहीं रहेगा, यकताई भी बाकी, यकताई की तजल्ली भी होगी और यकजहतियां परवान चढ़ेंगी, ये दुनिया जंग का नहीं अमन का गहवारा बन जाएगी, ये दुनिया जंग का अरसा नहीं बनेगी, अरसा जंग नहीं रह जाएगी, फिर अमन का गहवारा बन जाएगी। ये कुरानी तालीमात। बहरहाल दरमियान में बात आ गई, चूंकि तजाद और तसादुम के अल्फाज भी आ रहे थे दरमियान में, इसलिए फिर ये दरमियान में बात आ गई। बराहरा सुल्ब मौजू में अगरचे ये बात नहीं थी, सुल्ब मौजू तो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि राज कुदरत और हुसैन इस उन्वान के तहत हम चाहते ये हैं कि तौहीद के निफाज के निज़ाम को पहचान लें। तौहीद का निफाज भी होना है ना,
ये फकरा खुद बड़ा संगीन है मुझे अंदाज़ा है, लेकिन और अक्सर मेरे दोस्त अहबाब मुझ पर तरस खा के कहते हैं कि आप इतने मुश्किल मौजूआत लेके मेंबर पे ना आया कीजिए, मगर मुझे इससे ज़्यादा मजबूत कोई मेंबर भी दुनिया में नज़र नहीं आता। जिस मेंबर की नस्बत हज़रत ख़त्मी मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम जिस मेंबर की नस्बत साहिब मेंबर ग़दीर अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलाम जिस मेंबर की नस्बत मकतबे हुसैनी से हो, मदरसा हुसैनी से हो, ज़िक्र पाक हुसैन इब्न अली से हो, उस मेंबर से ज़्यादा मज़बूत और मुस्तहकम और बुलंद कोई और प्लेटफॉर्म हो नहीं सकता, जहाँ से संगीन बहसें गुजारिश की जाएं और ज़हन इंसानी की उलझनों को दूर किया जाए। ये वो मरकज़ है जहाँ दिलों को भी सुकून मिलता है, जहनों को भी सुकून मिलता है, दिल भी रोशन होते हैं, जहन भी रोशन होते हैं। तो याद रखें कि ये राज़ कुदरत और हुसैन इस उन्वान के तहत जो बात मुझे अर्ज़ करनी है वो ख़ुद कई अबाद, कई जिहाद, कई डायमेंशंस रखती है। एक तरफ से तो ये जुड़ी हुई है तालीमी फ़लसफ़े और फ़लसफ़े इल्म से, दोनों में भी ज़रा फ़र्क है, फ़लसफ़े इल्म अलग है और फ़लसफ़े तालीम अलग है, एक दूसरे से जुड़े हुए ज़रूर हैं। हकीकत इल्म राज़ कुदरत कैसे मुनकशिफ हो, कैसे मालूम हो, उसके असरार, राज फ़ारसी कलिमा है, अरबी में सिर कहते हैं, पोशीदा हकीकत, पोशीदा बात, छुपी हुई बात, इस कायनात के ज़र्रे ज़र्रे के पीछे इल्म आगही के बड़े बड़े आलम पोशीदा हैं। इससे पहले भी गालिबन मैं ये लफ्ज़ कह चुका हूँ। अजीज़ाने गिरामी, जिन लोगों के जहनों में जस्तजू है, जिन लोगों के ज़ौक में तालीमी और इल्मी ज़ौक है, जो कुछ जानना चाहते हैं, जो जहल की तारीकी में जीना नहीं चाहते, उनके लिए और कौन है जो जहल की तारीकी में जीना चाहता हो, कौन है? अगर कोई फ़र्द ऐसा हो जिसके अंदर इल्म हासिल करने की ललक ना हो, जिसको इल्म के जमाल का इदराक और एहसास ना हो, जो इल्म हासिल करने की तलब ना रखता हो, वो बिल यकीन ये समझ ले कि इंसानी हकीकत से खारिज है, वो कुछ भी हो सकता है, इंसान नहीं हो सकता। मुझे यकीन है आप में से किसी को ये लफ्ज़ बुरा नहीं लगेगा, मुमकिन नहीं है। अगर आपको कुछ जानने का ज़ौक ना होता, इल्म से मोहब्बत ना होती, तो मजलिसे हुसैन में आते ही क्यों? मालूम है मजलिसे हुसैन उस मजलिस का नाम है जहाँ इल्म का तबर्रुक तकसीम होता है, जहाँ मारिफत की ज़कात बढ़ती है, जहाँ नजात की राहें रोशन होती हैं, जहाँ गाफिलों की गफलतें दूर होती हैं, जहाँ दिलों दिमागों को झिंझोड़ कर इत्मीनान की सौगात दी जाती है। एक सलावत पढ़ दीजिए मोहम्मद, ये मजलिसे हुसैन है, मजलिसे हुसैन इब्न अली, मजलिसे हुसैन इब्न जहरा, मजलिसे हुसैन इब्न रसूल,
मस्जिद सिबत रसूल, मजलिस सिबत रसूल। राज कुदरत का एक बहुत बड़ा हवाला है हुसैन। एक फिकरा जामे ऐसा कहकर आगे बढ़ूं कि ये तो अंदाजा हो गया आपको कि यहां इस आलम में हिजाब अंदर हिजाब अंदर हिजाब अंदर हिजाब हम जी रहे हैं। रूए हकीकत पर नहीं जाने कितने नूरानी और जुल्मानी पर्दे पड़े हैं और हमें हकीकत की तलब भी हमारे अंदर रखी गई और हमारी फितरत में जौहर मोहब्बत भी वदीअत किया गया। सबसे बड़ी अता हमें दस्त कुदरत की इब्तदाई अता, सबसे पहली अता हमारी पाकीज़ा फितरत के अंदर यही जौहर मोहब्बत है। अब एक बड़ा सा रेफरेंस देकर और एक जामे ऐसा जुमला कहकर आगे बढ़ रहा हूँ, इसीलिए इश्क मोहब्बत इसके ताल्लुक से अफलातून ने, बाबाए फ़लसफ़ा बाबाए हिकमत अफलातून ने एक बात कही थी और आज तक वो बात अपनी जगह दुरुस्त है। लोगों ने गलत तफसीरें करके उसे रिजेक्ट करना चाहा हो, रिफ्यूट करना चाहा हो, तर्दीद करनी चाही हो तो अलग बात है, लेकिन सही तफसीर जब आप उसकी कीजिएगा तो वो नाकाबिल तर्दीद हकीकत है कि मोहब्बत या इश्क यही दरअसल, इसी के अंदर दरअसल आगही और इल्म और नॉलेज का बीज बोया हुआ है। इसलिए कि मोहब्बत और इश्क कहते हैं हुस्न को तलब करना और कबीह से कुबह से हुस्न का इम्तियाज जब तक ना होगा हुस्न तलब कैसे करेंगे। हुस्न और खैर को तलब करना है इश्क मोहब्बत, यानी हुस्न को पहचानेंगे तब ना तलब करेंगे। जितना आप मोहब्बत को परवान चढ़ाएंगे इश्क को परवान चढ़ाएंगे तलब खैर और तलब हुस्न में, उतना ही आपके लिए रास्ता रोशन होता चला जाएगा। तो हमारे और आपके लिए वो दो मिसरे भुला ना दीजिएगा जो अभी बर्जस्ता हो गए थे, ये तबर्रुक के तौर पे ले जाइएगा। ये मैं किसी की अता समझता हूँ कि कलीदे बाब शहर इल्म क्या है, मोहब्बत है, मवद्दत है, विला है। और इसीलिए इस मदरसा हुसैनी और मदरसा कुरानी की तालीम क्या है, मोहब्बत मवद्दत विला। और किससे मोहब्बत किससे मवद्दत किसकी विला वाजिब व फर्ज करार दी गई, वो जिनमें से हर एक अपनी जगह बाब शहर इल्म था। ये किसी मौके पर अर्ज कर चुका हूं, अली बाब शहर इल्म हैं, उस हदीस शरीफ में ऐलान किया गया। लेकिन अली न हो तो हसन बाब शहर इल्म हैं, हसन न हो तो हुसैन बाब शहर इल्म हैं, जहरा बजाय खुद बाब शहर इल्म हैं। तो जब बाब शहर इल्म आपके सामने है और उससे मवद्दत और मोहब्बत का दर्स आपको दिया गया, फर्ज करार दिया गया, तो ये यकीन कर लीजिए कि आपकी किस्मत में पहले से कामयाबी नजात और इल्म और आगही रख दी गई है। इल्म मारिफत आगही आपका मुकद्दर है बशर्ते कि आप मोहब्बत की सही राह पर आगे बढ़ते चले जाएं, बशर्ते कि आप मोहब्बत की सही राह पर आगे बढ़ते चले जाएं। मुझे शिद्दत से एहसास हो रहा है कि बस तमहीद ही तमहीद में पूरी मजलिस खत्म हो गई, वक्त खत्म हो गया, तमाम हो गया। लेकिन बहरहाल कुछ ना कुछ राहें हमें नजर आएंगी। राज़े कुदरत कहाँ नहुफ्ता हैं, कहाँ पोशीदा हैं, कहाँ से मुनकशिफ हो सकते हैं, ज़रूर समझ में आएगा। राज़े कुदरत का उन्वान एक तरफ मैंने अर्ज किया कि एपिस्टीमोलॉजी और फिलोसफी ऑफ नॉलेज से मुताल्लिक है, दूसरी तरफ ये उन्वान एक मजहबी मौजू से मुताल्लिक है।
और वो क्या है? मुअज्जज़ा, मुअज्जज़ा। क्योंकि मैं मुअज्जज़े का कायल हूं और आप में से हर एक कायल है, चाहे खुल के एतराफ करता हो या ना करता हो। वो मेरी बहस से खारिज है अफराद जिनका कोई महल एराबी नहीं है, जो समझ ही नहीं सकते कि मुअज्जज़ा और गैर मुअज्जज़ा क्या होता है, और जो मुअज्जज़ात की, हर मुअज्जज़े की मादी और ज़ाहरी तफसीर और तावील करना चाहते हैं, वो जो मुअज्जज़ात इलाहिया की अपनी सी तावील करना चाहते हैं, वो हकायक़ इलाहिया की तकज़ीब के मुर्तकिब होते हैं। वक्त आज तमाम हो चुका है, लेकिन मैं इसलिए ये जुमले कह के आगे बढ़ता जा रहा हूँ ताकि कल जहाँ से गुफ्तगू शुरू हो तो बात मरबूत रहे और तसलसल बरकरार रहे। तो दो बातें याद रखिए, एक तरफ ये उनवान हकीकत इल्म, फलसफे इल्म से जुड़ा हुआ है, एक तरफ ये हकीकत एजाज और मुअज्जज़ात की तारीख से जुड़ा हुआ है। जहाँ जहाँ हमें मुअज्जज़े नज़र आते हैं वहाँ वहाँ ठहर कर हमें इलाही हकीकतों को, दर को दरियाफ्त करने का हक अदा करना चाहिए। और फिर अर्ज कर दूं, छोटे छोटे फकरों में बड़ी बहसें समेट रहा हूँ, ये एक एक फकरा एक एक मजलिस है, इसे ताली ना समझिएगा। कभी कभी आम तौर पे मुअज्जज़ा किसे समझते हैं? मसलन चांद दो टुकड़े हो गया तो मुअज्जज़ा है, पहाड़ अपनी जगह से हट गया एक इशारे में, मुअज्जज़ा है। बंद दीवार में दर पैदा हो गया, मुअज्जज़ा है। बहता हुआ दरिया दरमियान से फट गया, साफ खुश्क जमीन निकल आई, और जिसे गुजरना था जब वो गुजर गया तो फिर वो दरिया पहली हालत में आ गया, अब जिसे बहना था वो बह गया। लोग इस चीज को, ये सब बरहक है ना, ये सब मिसालें मुअज्जज़ा ही है, लेकिन कौल भी मुअज्जज़ा बन जाता है, लफ्जों का मजमुआ भी मुअज्जज़ा बन जाता है, कुरान मुअज्जज़ा है, मुअज्जज़ा कौली है। जिस तरह लफ्जों का मजमुआ मुअज्जज़ा बन जाता है, इसीलिए इसी तरह से बाज़ वाक़ियात और हवादिस का मजमुआ भी मुअज्जज़ा बन जाता है। आम तारीखी सतही मुतालआ करें तो आपको इदराक नहीं होगा, लेकिन जाविया ज़रा बदल के देखें तो कभी कभी कोई वाक़िया, कोई सानहा, कोई हादसा मुअज्जज़ा होता है, मुअज्जज़ा। इसीलिए मैं अर्ज़ किया करता हूँ, करबला एक सानहा है, करबला एक वाक़िया है, करबला एक अलमिया है, लेकिन ये करबला दस्ते इमामत का मुअज्जज़ा भी है। करबला बरपा करके और करबला का जिहाद करके हज़रत अबू अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम ने बता दिया कि वह अल्लाह की तरफ से हामिल किसी मनसिब के मालिक थे। इस नुक्ते नज़र से करबला के जुज़ियात देखिए, हर मौके पर आम लोगों को आम सी कैफियत नज़र आती है, लेकिन तफसीलात और जुज़ियात पर नज़र डालिए तो हरगिज़ आम सी कैफियत नज़र नहीं आती। चाहे वो मदीने से निकलते हुए जनाब उम्मे सलमा को करबला की खाक उठा के देना हो, अब ये आम कैफियत नहीं है, ये मुअज्जज़ा है, ये सरकार सैयदुश्शहदा का मुअज्जज़ा है। मैं लफ्ज़ मुअज्जज़ा अर्ज़ कर रहा हूँ, बहुत से हजरात अपने नुक्ते नज़र से इसे करामत कहेंगे, लेकिन मुअज्जज़ा है।
دست امامت کا معجزہ, اور چاہے کربلا کا انتخاب ہو. آقا حسین مدینے سے چلے, مکے پہنچے, مکے میں کچھ توقف کیا, اور اس کے بعد جب تمام خلقت, تمام آئے ہوئے اطراف و اکناف عالم سے لوگ احرام باندھ رہے تھے, تو آٹھ ذی الحجہ کو حسین احرام کھول رہے تھے, اور آقا نے حج کو عمرے سے بدلا اور کربلا کی راہ لی. معلوم تھا کہ منا میں گوسفند ذبح کیے جاتے ہیں, منا میں جو قربانی اب دی جاتی ہے وہ جانوروں کی قربانی دی جاتی ہے, حسین کو تو اکبر کی قربانی پیش کر رہا, حسین کو تو قاسم کی قربانی پیش کرنی تھی, حسین کو آن و محمد کی قربانی پیش کرنی تھی. اس لیے حسین کے لیے منا کی قربان گاہ نہیں تھی, کربلا کی قربان گاہ تھی. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ. آقا حسین کے لیے منا نہیں, یہ منزل کافی نہ تھی, یہ قربان گاہ کافی نہ تھی, کربلا جانا تھا. اب وقت بالکل نہیں رہ گیا, تمام ہو گیا وقت, ورنہ میں اس میں کربلا سے متعلق بحث کرتا کہ کربلا کے معنی کیا ہیں, یہ کس زبان کا کلمہ ہے, اس کے کیا معنی ہیں, یہ لفظ, یہ اسم, یہ نام اس سرزمین کا بہت پرانا ہے, بابلی زبانوں میں سے چلا آ رہا ہے, جناب ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے یہ چلا آ رہا ہے, اور اس کے مختلف معنی مورخین نے لکھے ہیں, اور جید و محقق مورخین نے لکھے ہیں, لیکن ان معانی میں سے ایک معنی جو اس وقت عرض کروں, کربلا کے معنی بھی حرم الہی کے ہیں. تو گویا حسین ایک حرم الہی سے دوسرے حرم الہی تک سفر کر رہے تھے. آقا حسین کربلا پہنچے, جیسے وہاں غیر معمولی کیفیت تھی ویسے یہاں غیر معمولی کیفیت ہے. ظاہر بین مورخ کہتا ہے کہ عبیداللہ ابن زیاد کی طرف سے حکم نامہ آیا حر کے پاس کہ بس جیسے ہی میرا یہ حکم ملے حسین پر راستہ روک دو, اور کوشش کرو کہ کسی بے آب و گیا سرزمین پر اتر پڑیں. لیکن جزئیات میں جب جائیں گے تو اندازہ ہوگا کہ حر روکنے کی کوشش کر رہا تھا, مگر آقا حسین آگے بڑھتے چلے جا رہے تھے. بھلا دنیا کے کسی فرد میں یہ طاقت ہے کہ کسی الہی قوت کو روک سکیں؟ حسین الہی قوت و قدرت کا امانت دار حسین, اسے کون روک سکتا تھا, کون روک سکتا تھا؟ جو مشن ہے, جو مہم ہے وہ پوری ہو کے رہے گی. وہ روکنے کی کوشش کرتا رہا, حسین آگے بڑھتے رہے, یہاں تک ایک منزل آئی جب چلتے چلتے راہوار رک گیا. جیسے ہی گھوڑا روکا, آقا حسین نے دائیں جانب دیکھا, بائیں جانب دیکھا, کوشش کی گھوڑا اور آگے بڑھے, اب گھوڑا نہیں بڑھا. اب بعض حضرات جزئیات میں اور کچھ تفصیل بیان کرتے ہیں, ممکن ہے ایسا بھی ہوا ہو کہ آپ نے گھوڑے بدلے, سواری کے گھوڑے بدلے, جس گھوڑے پر سوار ہوئے اب کوئی آگے بڑھنے کو تیار نہ تھا, تو آقا نے کہا بلاؤ آس پاس رہنے والوں کو, بلاؤ, پوچھو یہ کون سی جگہ ہے. آقا کے لیے یہ جگہ اجنبی نہیں ہے, جو ام سلمہ کو دکھا چکے ہوں کہ میری قتل گاہ کہاں ہے وہ کس لیے پوچھیں گے یہ کون سی جگہ ہے. دیکھیے راز قدرت, اسرار علم الہی, انہیں اپنے لیے نہیں پوچھنا تھا, تاریخ کو گواہ کرنا تھا, کچھ بیان دے کر مرقوم فرمانا تھا, مورخین کے قلم کے لیے مواد فراہم کر رہے تھے. لوگوں کو بلاؤ پوچھو کون سی جگہ ہے, کسی نے کہا نینوا, کسی نے کہا غاضریہ, کسی نے کہا شط فرات, آپ نے کہا کوئی اور بھی نام ہے, کہا اس کو کربلا بھی کہتے ہیں. آپ نے فرمایا بس ہماری منزل آ گئی. عباس سواریوں کو اتارو, خیمے برپا کرو, اکبر خیمے برپا کرو. سامنے نہر بہ رہی تھی,
साहिल पर चाहा के खेमे लगाएं। इतने में उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद के लश्करियों ने रोकना चाहा ज़ुहैर क़ैन, आस्तीने उलट के गज़बनाक अंदाज में आका के पास आए, आका इजाज़त दीजिए, इनकी मजाल है कि हमें खेमे बर्पा करने से रोकें। आका ने जो ये देखा मंजर, तो पहले तो ज़ुहैर को समझाया और फिर कहते हैं कि फौरन आपको ख्याल आया अगर अब्बास ने कहीं इस मौके पर ज़ुहैर का साथ दिया तो मनसूबा जिहाद बदल जाएगा, इसलिए आए बीबी जनाब ज़ैनब के पास। बहन ज़ैनब, अब्बास को बुला के जरा तुम समझा दो। अजरकुम अल्लाह। बहन ज़ैनब, तुम अब्बास को समझा दो कि अभी जंग का मौका नहीं है, और आकर अपने तमाम अस्हाब अंसार के सामने बुलंद आवाज से कहा, हम कभी जंग में इब्तिदा नहीं करेंगे। अजरकुम अल्लाह, अजरकुम अल्लाह। ये बातें बहुत तेजी से हो रही होंगी ना, तो ऐसा मालूम होता है कि अभी अभी खैमे लगे नहीं हैं, अभी लगाने के लिए जगह तजवीज़ की जा रही है, अभी लगाने का अहतमाम हो रहा है, यानी अभी बीबी अमारी में है और नीचे गुफ्तगू हो रही है। और बस इस फकरे पे गुफ्तगू आज तमाम कर रहा हूँ कि सोचो कौन से असरारे कुदरत नहुफ्ता थे और किस तरह कब कब कौन सा राज मुनकशिफ होता है। जब बिलाखर अब्बास ने जाके कहा, खुजादी शहजादी बीबी ज़ैनब तशरीफ लाएं, अब्बास ने सहारा दिया होगा ना, सहारा देके अब जब महमिल से जमीन पर कदम रखा है, एक हवा चली, करबला का गुबार उड़ा, मशाम मुबारक ज़ैनब तक पहुंचा, एक आह की और गश खा के गिर गई। ज़ैनब ने करबला की सरजमीन पर कदम रखा और गुबार की नखत जो मशाम तक पहुंची, आका हुसैन आए, चेहरे पे पानी छिड़का, बहन ज़ैनब क्या बात है, कहा भैया तुम्हारे लहू की खुशबू हो रही इस जमीन से, अजब खुशबू आ रही है। कहा बहन ये करबला है, यही हमारे बच्चे ज़बह होंगे, यही मेरा सर तन से जुदा किया जाएगा, यही तो जिहाद है जो सर करना है, अल्लाह की मर्जी यही है, अल्लाह की मशीयत यही है, यही राज है जो छुपा हुआ है इस नखत। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन रिज़ान बिक़ज़ाइही व तस्लीमन लिअम्रिह। परवरदिगार हमें उलूम कुरान और मारिफ अहले बैत से आशना फरमा। माबूद परवरदिगार उम्मत मुस्लिमा को उम्मत कुरान बना दे। परवरदिगार हम में से हर फर्द को मिल्लत कुरान का के अफराद में करार दे। परवरदिगार माबूद इस पूरी दुनिया में अपनी रहमानियत का फैज़ान आम कर, कुरान की तजल्ली आम फरमा दे, अहले बैत की सीरत व किरदार व तालीम की रोशनी आम कर दे, कुरए अर्ज़ कुरए ज़मीन के तमाम इंसानों को परवरदिगार अमनो आदलो इल्मो ईमान की रोशनी से बहरवर फरमा। परवरदिगार जितनी बलाएँ हैं, जितनी वबाएँ हैं, जितने फितने हैं, जितनी साजिशें हैं, उन्हें ख़त्म कर दे परवरदिगार। परवरदिगार अपने वली आखिर वारिस हुसैन फरजंदे पैगंबर को इसने ज़हूर अता फरमा और उनके हाथों से अपनी रहमत व राफत व अदालत का परचम लहरा। मातम हुसैन।